हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शारदा और डॉक्टर शारदा होम्योपैथी में आप सभी का काफ़ी स्वागत है। फ्रेंड्स, सीज़न चेंज हो गया है। सर्दी, खांसी, फीवर आम बात है, घर घर के अंदर है। लेकिन जो कंटिन्यूस स्नीजिंग होता है या एलर्जिक स्नीजिंग होता है, जिसके वजह से कान में इन्फेक्शन होना, आँखों में खुजली या फिर गले के अंदर जलन, इन्फेक्शन, रिपीटेड ये जो प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप एलेग्रा या सिट्राजिन मत खाइए, क्योंकि उसका सिर्फ टेम्पररी असर रहेगा। और काफ़ी बार मैं पेशेंट्स देखती हूँ जो बहुत महीनों से ये दवाइयाँ खा रहे हैं, फिर उनके अंदर अस्थमा हो जाता है। ये दवाइयाँ सिर्फ सप्रेस करती है, आपकी प्रॉब्लम एक दिन के लिए ठीक करती है। इसका कंप्लीट इलाज होम्योपैथी में अवेलेबल है। जी हाँ, आपकी प्रॉब्लम पूर्णतः जा सकती है। किसी भी प्रॉब्लम के लिए हमें लिखिए और यह बीमारी से आप पूर्णतः मुक्त हो जाइए। थैंक यू फ्रेंड्स, हैव अ गुड डे, बाय।